हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करुच्ची ज्ञान भंडार चैनल रे पुणी एक नुआ फ्रेश एपिसोड्र नाटी हूँ लिपस्टिक अनुसार नारी मानक चरित्र जानिबा। नारी माने निजकु सुंदर भाव सजाइबा पई विभिन्न समय रे भिन्न भिन्न रंगर बिंदी लिपस्टिक सहित मैचिंग करी साड़ी चप्पल आदि व्यवहार करि थांती। सेमानंक पसंद अनुसार सेमानंक चरित्र संपर्क रे धारणा करा जाई पारे। तो चलतु जानिबा जो नारी लाल लिपस्टिक पसंद एमाने निजर भल पाइबाकू प्रकाश करिथांती। निजकू अन्य मानंक पाखरे लुचाइबाकू चेष्टा करंतिनी। प्रेम और जीवन को नहीं बेस भावप्रण होइथांती एही नारी माने। कला रंग जहार पसंद यह खूब कम नारी पसंद करती, किंतु जो माने पसंद करती सेमानंकर स्वभाव नकारात्मक होइथाय। पिंक कलर जहार पसंद कम बयसर नारी माने यही कलर पसंद करती। यार शांत स्वभाव एवं माधुर्यर प्रतीक अटे। एमानंकर हृदय खूब नरम और संवेदनशील होइथाय। ब्राउन कलर जहार पसंद जो माने सम्भ्रांत और मार्जित स्वभावर सेमाने यही रंग पसंद करती। परिस्थिति और परिवेश परिवार लोकों सहित खाप खुआई चली थांती। उपस्थिति बुद्धि द्वारा विभिन्न समस्या समाधान करि पारंती। नेचुरल कलर जहार पसंद यही पसंद करुथिबा महिला माने खूब आत्मविश्वास मिजाज थंडा स्वभावर अजथा साजसज्जा पसंद करंतिनी। गाढ़ गोलापी जो नारींकर पसंद एमाने दृढ़ मना कौनसी परिस्थिति को एमाने सामना करि पारंती। एमाने अन्य मानंक उपरे कृतित्व जाहिर करने को पसंद करिथांती। पर्पल कलर जहार पसंद तांकर स्वभाव जटिल छलनामयी। उपरे गोटे कथा मात्र भितरे आउ गोटे कथा सेमाने कदापि विश्वासयोग्य होई न थांती। ऑरेंज कलर लिपस्टिक जहार पसंद यह को पसंद करुवा नारी माने निज मन मर्जी रे चलती। खूब बेपारुआ कौनसी कथा को खातिर न थाए। सालिस बाहिनी बिताइबा को से पसंद करती। आज तो जानिले लिपस्टिक अनुसार नारी मानक चरित्र। आशा करुच्ची वीडियो भल लगी। जदि भल लगी निहाती गोटे लाइक देवे। आ जदि आम चैनल सहित जोड़ी हो रहा चाहते तो आम चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। धन्यवाद।